जो शुक्र करो बचाओ ये लगी नहीं काफी है बच गया आप बच गए दगवार का रहने वाला हूं। जो मैंने दगवार 16 के अंदर जो अपना घर बनाया हुआ था, आज अचानक तेज हवा चलने के कारण मेरा मकान का छत पूरी तरह से उड़ गया है, जिसकी जो चादरें हैं तकरीबन यहाँ से 200 मीटर दूर जाके गिरी हैं, जिसकी वजह से जो देख सकते हैं आप दीवारें भी टोटल डैमेज हो चुकी हैं। और इस अंदर जो सामान रखा हुआ था, फर्नीचर वगैरह, बिस्तर, खाने पीने का, उसमें से कुछ भी नहीं बचा। और मेरी इंतज़ामिया से ये रिक्वेस्ट है कि मेरी मदद की जाए, जिसकी जो कि मैं ये इसको दोबारा बना सकूँ अपने घर को। नाम मंजीत सिंह है, मैं वार्ड नंबर 6 से 5 हूँ। और आज जो ये हवा की वजह से उनका जो मकान आप देख ही रहे हैं, पूरा टीने टूने उड़ गई हैं सर, और बहुत नुकसान हो गया इनका सर। तो इधर बिजली के खंभे भी उड़ गए हैं, तारें टूट गई हैं, और इनके मकान का बहुत लॉस हुआ है सर। बहुत ही सामान था इनका जो इन्होंने रखा हुआ था, अपना बिस्तरे थे और बर्तन थे इनके, अपना बेड वगैरह थे लकड़ी के, उसके बाद राशन था और सामान था छोटा मोटा, वो सब इनका जो तबाह हो गया और ख़राब बर्बाद हो गया। ये इनका देख लो जी कि पूरा मकान उड़ गया है, और अंदर सामान ही था जो रोज़मर्रा का सामान होता है, कम से कम भी 4-5 लाख का इनका जो नुकसान हो गया है। ये हम अंदाजे से यही बोल सकते हैं, इसके ज़्यादा भी हो सकता है। आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में इम्यूनिटी को बनाए रखना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मेरे लिए नहीं, क्योंकि मैं इस्तेमाल करता हूँ बुराक कलौंजी टैबलेट, जो बनाती है मुझे अंदर से मजबूत। 100% खालिस कलौंजी से तैयार एक आयुर्वेदिक शाहकार बुराक कलौंजी टैबलेट, हर मर्ज की ये दवा जिसमें है शिफा। आज ही खरीदिए।